वेलकम फ्रेंड्स टू द न्यू वीडियो। बहुत टाइम बाद वीडियो आ रही है, पर आपको बता देता हूँ पहला मैच है ये, बहुत टाइम बाद मैं खेल रहा हूँ मैच। और मैं उतरता हूँ जॉर्जो पूल में हमेशा की तरह, और उतरते ही वक्त हमको बंदे दिख जाते हैं और दो बंदे हमारे नॉक हो जाते हैं। तो हम यहाँ से पीछे से वटक लेते हैं क्योंकि सामने हमारे बंदे हैं और हमारे पास गन की नाम की चीज़ ही नहीं है। तो पीछे हम वेयर हाउस पे जाते हैं, वहाँ पे गन मिलती है नहीं वो देखने चाह रहे थे। तो फटाफट मैंने यहाँ पर स्पीड भगा दी है और फटाफट हम पहुँच रहे वेयर हाउस। तो फट वेयर हाउस पहुँचता हूँ मैं। फिर वेयर हाउस पहुँचने के बाद वहाँ पर मुझे गन तो मिलती है, पर लेकिन वो मिलती है SMG। और पहले देखो, पहले वेयर हाउस में घुसा, यहाँ पर पिस्तौल थी, कुछ ने बैंडेजेस मिला, यहाँ पर कंपेंसेटरी यार मिला, बैग मिला, बहुत काम की चीज़ मिल गई। फिर यहाँ पर सायन भाई तो अलग ही उजी चला रहे हैं वहाँ पर रुक के। तो इनको फ़ाइट लेने मैंने बोला नहीं, पर भी वहाँ पर फ़ाइट लेते बैठे हैं। तो यहाँ पर मुझे थॉमसन मिल गई, तो थोड़ी दिल की धड़कनें कम हो गई, तेज़ थी, कम हो गई। यहाँ पर कार 98 भी मिल गई, मुझे लगा शॉर्ट गन थी, पर वहाँ पे थी कार 98। तो अब कार 98 मिल गई, हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। फिर यहाँ पर हमको रेड डॉट मिलता है, यहाँ पर फिर वेक्टर मिलते हैं, हम स्वैप करके ऑफिस इसको एमओ बढ़ा लेते हैं हमारी। फिर हम तो छुपने वालों में से है नहीं, तो हम यहाँ से फिर सीधा जॉर्जो पुल की तरफ निकलते हैं। फिर सीधा यहाँ पे लूट मार के सीधा जॉर्जो पुल जाते। भाई तुमने हमारे दो बंदों को मारा है, हम छोड़ के नहीं जाएंगे, हम जाएंगे जॉर्जो पुल वापस से। तो यहाँ पर जाते हैं हम वापस जॉर्जो पुल। तो फटाफट जॉर्जो पुल के लिए निकलते रहते हैं। तो यहाँ से हमको, या सायन भाई को, मुझे भी दिखा था बंदा ये वेयर हाउस में, तो सायन भाई को भी बंदा दिख जाता हो। तो फिर मैं यहाँ पर जैसे ही मारने का कोशिश करता हूँ, तो मेरे से ऊपर का मेन्यू नीचे आ जाता है। तो यहाँ पर सायन भाई उनको ठोक देते हैं। तब तक सायन भाई ठोकते हैं तो वो छुप जाते हैं और मेरा स्प्रे यहाँ पर काम ही नहीं करता, 2 KD का स्प्रे। तो यहाँ पर सायन भाई मार देते हैं इसको। इसके बाद जो होता है आप देख रहे हो, अभी यहाँ पर SMG सप्रेसर मिल चुका है मुझे, जो SMG सप्रेसर से मैं तोड़ना। और ये देखो, यहाँ पर मैं चौंक गया, यहाँ पर कौन गिटार लगा के बैठ गया यहाँ पर। ये तो पियानो है, ये पियानो भी नहीं है, ये क्या था, ये पियानो ही होता है शायद से, पियानो, हाँ पियानो ही होएगा, हाँ मुझे पता नहीं, पर वहाँ पर था, मैं डर गया। लेकिन यहाँ पर एक बंदा और दिख जाता मुझे, जो सो के आता है, सो के। और फिर यहाँ सर मैं भी इसको अवेंजर 415 को मार देता हूँ। तेरे से फटाफट सबको क्लियर कर दिया हमने घुस के SMG से। तो यहाँ से फटाफट हम फ्लेयर गन सब उठा लेते हैं, गन विन सब उठा लेते हैं, पूरा का पूरा सफ़ा चाट करके पूरा लूट लेते हैं। और जो लूट ख़तरनाक मिलती है, और यहाँ पर फ्लेयर गन तो मिलती है, पर फ्लेयर गन की एमो बिल्कुल नहीं मिलती है। पूरा घूमने के बाद मुझे फ्लेयर गन की एमो नहीं मिली। फिर यहाँ पर जो चढ़ा मैं ऊपर, तो फ्लेयर गन की एमो तो नहीं मिली, पर फ्लेयर गन मिल गई, एक्स्ट्रा फ्लेयर गन मिल गई। तो एक फ्लेयर गन मैं चला सकता हूँ, पर फ्लेयर गन की एमो नहीं मिली, तो 2 फ्लेयर गन नहीं चला सकते। 2 का मज़ा नहीं, बस 1 का मज़ा होगा, और दोनों चीज़ में मेरे ही भला होगा, मेरे पार्टनर का। यहाँ पर फ्लेयर गन मिल जाती है, कितनी खुशी होती है एक लाल कलर की टॉफ़ी को देख के। चलो कोई बात नहीं। फिर यहाँ पे मैं फ्लेयर गन उठा लेता हूँ, फिर फटाफट मैं फ्लेयर गन मारने का सोच रहा रहता हूँ, पर मुझे लगता है जोन हमारे पास नहीं है। जोन हमारे पास नहीं है, पर जोन हमारे पास था, पर मुझे नहीं पता था जोन, मैं देखा भी नहीं ध्यान से। और मैं आपको बता दूं, मेरी ये M4 की स्किन जो है न्यू वाली, ये आई है 280 UC से। 280 UC से, मतलब मैंने 280 UC वेस्ट कर दी गलती से, और उसके बदले में मुझे ये M4 की स्किन मिल गई। मुझे नहीं पता कैसी हुई वेस्ट, पर हो गई और मिल गई। चलो कोई बात नहीं। अब देखते हैं। फटाफट यहाँ पे लूट किया मैंने और एक फ्लेयर मार दिया, और एक फ्लेयर हमारा आ भी गया। फिर उसके बाद सायन भाई भी पीछे से आ रहे थे फ्लेयर लूटने, पर उन्हें क्या पता था कि मैं पूरा फ्लेयर लूट लूँगा। फिर यहाँ पे बंदे देख रहे थे, यहाँ पर मैं पागल चाले कर रहा था, यहाँ से मार रहा था बंदे, आओ आओ माओ मार के जाओ मैं। और वैसे बता दूँ, ये मैच हम जीतते नहीं हैं, पर ये मैच में जो मारते बंदे को, पूरा स्क्वाड वाइप करते हैं, वो बहुत ख़तरनाक है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो फटाफट लाइक कर देना, हाँ प्लीज़, अभी मत करना, वो स्क्वाड वाइप दे देना, फिर लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, तो सब्सक्राइब बटन दबा के जाना, क्योंकि हमें आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर देखो, जो भी है फ्लेयर आ जाता है, फिर हम फ्लेयर उठा लेते हैं। फिर फ्लेयर में जो मिलता है वो बहुत ख़तरनाक रहता है, वो है M249 और ओम, बेस्ट फ्लेयर गन लूट। तो फिर उसके बाद फ्लेयर उठा लेते हैं। फिर आसान में फटाक से M249 उठाने आते, तो मैं उठा लिया। तब तक फटाक से ओम, मेरी M249 की गोलियाँ उठा ली, 6x उठा ली। अब यहाँ से फिर जो बड़े बंदे क्या सोचते, क्या पता कहाँ से आ जाते, कैसे तो आ रहे थे ये दोनों, कैसे ऊपर में भाग के आ रहे थे भाई, ओपन में कैसे आ सकते हो भाई आप। देखो
ऐसा कोई ओपन में आता है क्या? कभी कभी देखा है आपने ऐसा कोई ओपन में आते हुए? मेरे बंदा मेरे पास पीक कर रहा था, तो तब तक इसको मैंने छोड़ा, यहाँ पर M249 निकाली, इसको तोड़ा थोड़ा सा, लेकिन फिर नहीं हुआ, तो सायन भाई ने इनको किल कर दिए। तो भाई हम अपने किल सिक्योर करेंगे भाई, दूसरे के किल सिक्योर नहीं करेंगे। यहाँ पर थोड़ा हमारा फिर भाग गया, हम अपने किल सिक्योर करने, पहले अपना किल सिक्योर फिर दूसरे का किल सिक्योर। चलो फिर यहाँ पर बंदे हो जाते क्लियर, फिर हम जाते हैं। अब यहाँ पर रुकने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता ना भाई, तो हम जाते हैं गाड़ी उठाने। गाड़ी उठा के निकलते हैं ड्रॉप के पीछे, फ्लेयर ड्रॉप के पीछे और बंदों के पीछे। तो यहाँ पर कुछ होता है, चलो चलते हैं अभी। शायद तो फ्लेयर जो गाड़ी उठाने का थोड़ा लेट है, पर निकल जाएंगे। यहाँ पर हमें बंदे, चलो गाड़ी पे बैठ गए हम। अब चलते हैं ब्रिज पे। ब्रिज यहाँ पूरा रहेगा, देखो सामने ड्रॉप है, आ गए हम ड्रॉप पे। मुझे लैग हुआ, मैंने पहली साइन को बताया कि बंदे आ रहे हैं भाई, इसमें M249 ने उठा ले, तो फिर उसके बाद उसने उठाया नहीं और बंदे आ गए, गाड़ी दिखी, और फिर यहाँ से मैंने मारना चालू किया। और जो स्प्रे किया इधर मैंने, एक को तो डैमेज दिया, पर साइन मैंने एक को तो नॉक कर दिया पहले। स्क्वाड वाइप भाई हमारे नसीब में नहीं है। फिर यहाँ पर एक नॉक किया, M249 OP। फिर उसके बाद यहाँ पर एक नॉक किया, और पूरी की पूरी स्क्वाड वाइप हो चुकी थी इधर। और भवेश थ्रम्स क्लैन का नाम मिट चुका था। फिर यहाँ पर फटाफट हमने लूटा, फिर जो करना था किया, फिर फटाक से गाड़ी में बैठे। सायन भाई को बोले बस करो सायन भाई, तो सायन भाई बोले हम SKS उठा रहे हैं, हमें मिशन करना है। तो बोला ठीक है उठा लो। फिर चल दिया हम। फिर चलते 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 रास्ते लग गए हमारे, मस्ती कर रहा हूँ। फिर चलते चलते हम गए स्क्वाड हाउस, हमारे जॉर्जोपुल का फेवरेट स्क्वाड हाउस, जो लेफ़्ट में है, एकदम लेफ़्ट में, और उतर गए। और फिर उसके बाद ऊपर चढ़े। फिर उसके बाद सायन भाई ने मुझे बताया कि भाई ऊपर बंदे हैं। फिर मैंने बोला मार्क करना, तो बोलता भाई एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता भाई, पर ऊपर बंदे हैं। तो मैंने बोला ठीक है, तुम TPP ले लो, फिर हम देखते हैं उनको ओम के साथ। फिर उसके बाद मैं भी यहाँ से TPP लेने लग गया कि कहीं तो बंदे होंगे। फिर ऊपर गया बिना डरे कि भाई आ जाओ ओपन में, मारते। फिर यहाँ से मुझे थोड़ा सा लगा कि ऊपर पहाड़ पर बंदे हैं, पर मैंने ध्यान नहीं दिया। और इधर भी मुझे लगा बंदे, तो यहाँ पर भी बंदे आ जाते हैं, लेकिन अभी कोई नहीं है। तो मैं यहाँ पे से गैरेज पे कूदने का कोशिश करता हूँ, नाकामयाब कूदा हूँ मैं, पर नहीं होता है। तो अब हम करेंगे फास्ट। अब मैं ड्रॉप देखता हूँ। फिर सायन भाई को मैंने बोला सायन भाई चलो क्यों ना ड्रॉप पे एक चक्कर लगा के आ जाते हैं। सायन भाई बोले भाई चलो क्यों नहीं। तो फिर वहाँ से मैंने जंप किया, एकदम स्पीड में जंप किया। फिर मैंने, वो बोले ड्रॉप है कहाँ, मैंने बोला देखो सामने ड्रॉप है। फिर बोलता ऊपर बंदे हैं भाई। तो मैंने बोला कोई बात नहीं, हम ड्रॉप पे चक्कर लगा के आते हैं ना। तो भाई बोले ठीक है चलो। तो फिर मैं भी बोल दिया चलो। तो फिर उसके बाद हम गए वापस ऊपर। फिर उसके बाद ऑफिस देखे बंदे, ऑफिस बोला सायन बंदे है। तो ड्रॉप पे देखा कोई बंदा है कि नहीं, तो बंदा हमें तो दिखा नहीं गया, तो पूरा का पूरा ड्रॉप नहीं दिखा हमें। तो फिर उसके बाद फट से वापस कूदा, नहीं वापस चेक किया मैंने ड्रॉप पे बंदे है कि नहीं, और ऊपर भी बंदे नहीं है। फिर मैं बोला चलो चक्कर लगा के आते हैं। तो फिर अब ये तो लास्ट बार है, हम चक्कर लगा के आ जाएंगे। यहाँ पर कूद गए हम, और यहाँ से गाड़ी ले गए, निकल गए UAZ लेके हम फटाक से निकल गए। शायन भाई को बोला आ रहे तो, नहीं तो हम निकल रहे हैं भाई। शायन भाई बोले भाई आ रहा हूँ। तो फिर उसके बाद निकल गए। फिर ऊपर गए राउंड लगाने। शायन भाई बोले ऊपर ग्रोजा लेके बंदा बैठा है भाई, पीछे ले लो, टर्न ले लो। हमारे एकदम जस्ट सामने शायन भाई को कहाँ से दिख गया पता नहीं। मैंने टर्न फटाक से लिया और वापस स्क्वाड हाउस पे जाके रुका दिया। ठीक है, स्क्वाड हाउस से हमने वापस सोचा कि हम चलो चेक कर लेते हैं कि बंदे हैं कहाँ। फिर यहाँ से हमने चेक किया स्क्वाड हाउस से कि बंदे ऊपर, तो सायन ने बोला ऊपर ही है। तो फिर सायन ने मार्क किया मेरे लिए। फिर वहाँ से मैं देखा बंदे वहाँ पर है या नहीं। बंदे तो इधर से रेंडर नहीं हो रहे या बंदे दिख नहीं रहे, तो फिर बंदे दिखे नहीं हमें। फिर उसके बाद कुछ तो हुआ, शायद से गाड़ी आ गई, और गाड़ी आ गई बाजू में, हमारे इधर नहीं आई, पर वो जो राइट में, मेरे राइट में भी, अभी लेफ़्ट में जो वॉच टावर है वहाँ पर गाड़ी है, ये सामने गाड़ी आई, ये देखो
फिर गाड़ी में थे 3 जन, 3 जन थे, हम थे 2, लेकिन फिर भी हमने कुछ ना करके, ये मेरे दोस्त का मैसेज आया था, सॉरी उसके लिए, गलती होती है, वो मैंने मैसेज ऑफ नहीं किया था, तो कोई बात नहीं। फिर वो वहाँ पर बंदे आए और सायन भाई को जो मारा, यहाँ पर मैंने बॉडी तो मारा था, वो बंदे को हेड पड़ा था शायद से, उसके नॉक हो गया था भाई, नॉक हो गया था। फिर उसके दूसरे बंदे ने मेरे को मारा, फिर सायन भाई तो नॉक हो गया होम से। फिर हमने सायन भाई को फटाफट रिवाइव दिया। सायन भाई को बोला अंदर आ, सायन भाई पड़ जाएगी तुम्हें बम पे अपने। सायन भाई बोले ठीक है भाई, थोड़ा टेढ़ा हुआ था, तो तब तक रिवाइव हो गए वो, तब तक हील किया, दरवाज़ा खोला उन्होंने, दरवाज़ा वापस तोड़ के इन्होंने वापस खोल दिया दरवाज़ा। फिर अब जो तुम्हारा भाई उनको तोड़ता है, और वो भी तुम्हारे भाई को जो तोड़ते, तुम्हारा हेलमेट तुम्हारे भाई का पूरा खा जाते हैं। देखो क्या क्या स्नाइपिंग की भाई मैंने। अब थोड़ा हील कर लेते हैं, हील शील कर लेते हैं, फिर उसके बाद वापस इनका टकला तोड़ते हैं। लो भाई आ जाओ, अब तोड़ता हूँ तुम्हारा टकला है, ये बोल के मैं नीचे चला गया। और फिर जो मैंने उसका टकला तोड़ा, ये रहा ठाप, लेवल 3 हेड। फिर मैंने बोला चलो रश करते हैं, चलो चलो सीधा घुसते हैं, चलो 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 चलो। तो फिर उसके बाद थोड़ा सा लेट हो गया, हम वहाँ पर 3 बंदे थे, पर ऐसे भी मार ही दिए थे हमने, मतलब एक तो नॉक था, और एक था रिवाइव करने वाला जिसको मैं नॉक कर दिया था, और एक था सांप, और इस सांप ने हमें ढस लिया। ये सांप सोया था पीछे साइड में, राइट साइड में सोया था पीछे घास में। यहाँ पर देखो ये सांप, इसको तो मार दिए, इसको भी नॉक कर देते, दोनों नॉक कर देते, पर सांप, ये सांप हमें ठोक देता है, इस सांप की वजह से हम मर जाते हैं। तो यही था आज का गेम। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर, बाय।